Good morning, students. Today we are going to start our next session on fundamental unit of life. Students, in our previous classes, we have already discussed about some of the structures of cell. Today we are going to start our next component of the cell, that is cell wall. Students, as a structure of cell, we have talked about the plasma membrane and few idea about the cytoplasm and protoplasm. Okay, that is what we have discussed. Okay, dear students, मैं flashback में जाना चाहता हूँ और थोड़ा सा एक idea आपको फिर से remind करा रहा हूँ what we have studied till now. Okay, as you know, cell is made up of various components. Okay, cell is divided into the two main components, that is plasma membrane and protoplasm. Okay, plasma membrane we have already talked about, that is the covering outside the cell which protects the cell and cell inclusions. Okay, and the fluid like material which is semi fluid, it is known as the protoplasm. Okay, here the protoplasm is protected and given the shape by the plasma membrane in all the cells. But there are some of the organisms also which are possessing a different extra cover or layer around the plasma membrane that is protecting the cell. Okay? As you know, protoplasm is composed of two components, they are cytoplasm and nucleus. Okay, now cell wall, which is acting as an extra covering to the cell or plasma membrane, okay, it is actually rigid, semi-transparent, permeable and slightly elastic protective layer. It gives the shape to the cell, it provides the cell the protection, and it also provides the filtration, okay, filtration of substances to let pass through it. Okay, cell wall, as you know, it is present in some of the organisms. It is present in prokaryotes like bacteria, in protists also, then it is present in fungi and in higher organisms also like plants. Okay, actually the cell wall is a non-living and mainly made up of cellulose. Cell wall मेनली नॉन लिविंग होती है और सेलुलोज एज ए मेजर कंपोनेंट प्रेजेंट होता है. अब ये सेलुलोज किसका बना होता है? सेलुलोज इज ए कार्बोहाइड्रेट मेड अप ऑफ लॉन्ग चेन ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल एज सब यूनिट्स. ओके, सेलुलोज लार्ज कार्बोहाइड्रेट का बना हुआ होता है जिसमें कि लॉन्ग चेन ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स दे आर अटैच्ड टुगेदर. ओके, now the adjacent cells, they are connected to each other with the a specific type of substance that is known as cement, that is acting as a cementing layer. It is known as middle lamella. Okay, this middle lamella is made up of pectin, magnesium, pectate and calcium. It is made up of three components, three substances. They are pectin, magnesium pectate and calcium. Okay, the adjacent cells, they are connected together. The cell walls of two cells, okay, they are connected with the help of a middle layer that is known as middle lamella.
एंड मिडिल लैमेला इज मेड अप ऑफ थ्री कंपोनेंट्स, थ्री सब्सटेंसेस से मिलकर बनी होती है. दे आर नोन एज पैक्टिन, मैग्नीशियम पैक्टेट एंड कैल्शियम. ओके, नाउ दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ ए टिपिकल प्लांट सेल. हियर द ग्रीन पार्ट इज द सेल वॉल स्ट्रक्चर विच इज प्रेजेंट आउटसाइड द सेल. प्लांट सेल के स्ट्रक्चर में आपको ये ग्रीन पार्ट दिखाई दे रहा है, दैट इज द सेल वॉल इन यूकैरियोट्स. यूकैरियोट्स मींस इन प्लांट्स. ओके डियर स्टूडेंट्स, एज वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द सेल वॉल, हियर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द टिपिकल स्ट्रक्चर ऑफ सेल वॉल एंड इन रिलेशन विद द सेल एंड अदर सेल्स. ओके स्टूडेंट्स, इस स्ट्रक्चर में हमें सबसे पहले क्या दिखाई दे रहा है, येलो पार्ट दिखाई दे रहा है, दैट इज येलो इन कलर. ओके दिस इज एक्चुअली द प्रोटोप्लाज्म, दिस इज प्रोटोप्लाज्म. ओके प्रोटोप्लाज्म इज इन ग्रीन कलर. ओके दिस इज द प्रोटोप्लाज्म, दिस इज यू आर वेल नोन अबाउट इट. ओके दिस इज वेल नोन, इट्स अ फ्लूइड लाइक स्ट्रक्चर विच इज बींग प्रेजेंट इन साइड द सेल एंड कवर्ड बाय प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सी अनदर लेयर विच इज प्रोटेक्टिंग द प्रोटोप्लाज्म एंड इट इज कवरिंग द प्रोटोप्लाज्म. ओके दिस इज द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ओके देन प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज ऑल्सो नोन एज सेल मेम्ब्रेन. ओके दिस इज द सेल मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ओके देन आफ्टरवर्ड्स प्लाज्मा मेम्ब्रेन, हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाद हमें दो एक्स्ट्रा लेयर्स दिखाई देती हैं, दे आर प्राइमरी लेयर एंड सेकेंडरी लेयर. अबाउट द प्राइमरी लेयर एंड सेकेंडरी लेयर वी विल डिस्कस मोर अबाउट देम इन आर लेटर क्लास और लेटर सेशन. ओके सी द प्लाज्मा प्राइमरी सेल वॉल इज प्रेजेंट आउटसाइड, वेयर एज द सेकेंडरी सेल वॉल इज प्रेजेंट जस्ट आउटसाइड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ओके जस्ट आउटसाइड द सेल मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन वी आर हैविंग सेकेंडरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, वेयर एज प्राइमरी सेल वॉल इज प्रेजेंट आउटसाइड द सेकेंडरी सेल वॉल. ओके देन दीज स्ट्रक्चर्स, आई मीन टू से द सेल वॉल, ठीक है, हाउ दे आर कनेक्टेड टू अदर सेल्स, दूसरी सेल से कैसे जुड़े होते हैं या कनेक्टेड होते हैं और कोऑर्डिनेट कैसे करते हैं. एक्चुअली दो या दो से ज़्यादा सेल्स आपस में कोऑर्डिनेट करती हैं, उसे उन्हें कोऑर्डिनेट करने के लिए या अटैच्ड होने के लिए, ठीक है, एक स्पेसिफिक टाइप का सब्सटेंस प्रेजेंट होता है. वो सब्सटेंस इन दोनों सेल वॉल्स जो कि डिफरेंट सेल्स के बीच कोऑर्डिनेट करने के लिए फॉर्म होता है एंड दैट इज नोन एज मिडिल लैमेला. मिडिल लैमेला इज प्रेजेंट बिटवीन द सेल वॉल ऑफ टू और मोर सेल्स. ओके दिस इज द मिडिल लैमेला विच इज प्रेजेंट बिटवीन द सेल वॉल ऑफ टू और मोर सेल्स. ओके डियर स्टूडेंट्स, मिडिल लैमेला हमेशा सीमेंटिंग का काम करती है, जैसे कि सीमेंट दो ब्रिक्स के बीच में अटैचमेंट का काम करता है, दो ब्रिक्स को जोड़ने का काम करता है, यहाँ भी सीमेंटिंग लेयर प्रेजेंट होती है, दैट इज नोन एज मिडिल लैमेला. और मिडिल लैमेला का काम सिर्फ इतना है टू अटैच द टू डिफरेंट सेल वॉल्स ऑफ टू डिफरेंट सेल्स, दो या दो से अधिक सेल्स के बीच में कनेक्शन प्रोवाइड करना, जोड़ना, ठीक है. एंड मिडिल लैमेला इज द कॉमन लेयर, कॉमन लेयर प्रेजेंट होती है दोनों सेल वॉल्स दो डिफरेंट सेल्स के बीच में. ओके डियर स्टूडेंट्स, वी हैव टॉक्ड अबाउट द सेलुलोज, एज यू नो द सेलुलोज इज मेड अप ऑफ लॉन्ग फॉर्म ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स अटैच्ड टुगेदर एज यूनिट्स, ठीक है.
The cellulose, about the cellulose, it is very interesting. An important fact is it is indigestible by the human beings. It cannot be digested by the human beings. सेलुलोज को ह्यूमन बींग्स डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं. दैट इज वाई वी ऑफनली कुक द मटीरियल वॉट वी आर गेटिंग फ्रॉम द प्लांट्स, एंड प्लांट्स आर हैविंग द सेल वॉल अराउंड द सेल्स. दैट इज वाई वी आर एनेबल टू डाइजेस्ट दम एंड वी मेक द फूड बाय कुकिंग. ओके, बाय कुकिंग वॉट वी आर डूइंग, बाय कुकिंग वी आर ब्रेकिंग द लार्ज चेन्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स इन टू द स्मॉलर चेन्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स विच इज देन ईजिली डाइजेस्टेबल बाय अस. सेलुलोज इज द मोस्ट एबंडेंट ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल इन नेचर. इट इज द हाइएस्ट फाउंड मॉलिक्यूल इन द नेचर. देर इज नन अदर देन सेलुलोज which is present in huge amount as the cellulose is present in the nature. Now, the plasmodesma is the singular, and plasmodesmata क्या होता है? Plasmodesmata are the cytoplasmic strands. They pass through the pores of the cell membrane. And wall also the pores are present so that it also acts as filtering of the substances to let them pass from inside to outside and outside to inside of the cell, which helps in exchange of materials between the two cells and between the cell to the outer environment. Where these plasmodesmata are present, actually plasmodesmata cytoplasmic strands होते हैं. Plasmodesmata are the cytoplasmic strands which act as sieve-like structures, जाली नुमा structures होते हैं जो कि जाली का काम करते हैं. They check the entry and exit of some of the materials to pass through the स्मॉल पोर्स ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड सेल वॉल. तो प्लाज्मोडेस्मेटा आर द स्ट्रक्चर्स विच आर नोन एज साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड्स. ठीक है, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड्स इनको कहा जाता है. एंड इनका एग्जिस्टेंस कहाँ होता है? दे आर एग्जिस्ट बिटवीन द पोर्स. बिटवीन द पोर्स ये प्रेजेंट होते हैं जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन और साइटोप्लाज्मिक सॉरी सेल वॉल के बीच में जो पोर्स प्रेजेंट होते हैं उनसे मटेरियल पास थ्रू होता है. उनकी एंट्री को और एग्जिट को रेस्ट्रिक्ट करता है या कंट्रोल करके रखता है. नाउ स्टूडेंट्स, वी हैव टू टॉक अबाउट द वेरियस फंक्शंस ऑफ द सेल वॉल. बिफोर दैट वी हैव टू डिस्कस अबाउट द स्पेसिफिक स्ट्रक्चर ऑफ सेल वॉल. दैट मीन्स वॉट आर द टू टाइप्स ऑफ द सेल वॉल. एज वी हैव ऑलरेडी सीन एंड डिस्कस अबाउट द सेल वॉल, प्राइमरी सेल वॉल एंड सेकेंडरी सेल वॉल. प्राइमरी सेल वॉल दैट इज प्रेजेंट जस्ट आउटसाइड द सेकेंडरी वॉल, सेकेंडरी सेल वॉल. एंड सेकेंडरी सेल वॉल is just present outside the plasma membrane of the cell. Students, in this picture you are again seeing the primary cell wall and secondary cell wall. Okay, primary cell wall is present outside the secondary cell wall here in the structure, and secondary cell wall is present just outside the plasma membrane. Okay, अब आप देखिए कि सेकेंडरी सेल वॉल कहाँ प्रेजेंट होती है और कौन कौन से कंपोनेंट्स से मिलकर बनी होती है. सेकेंडरी सेल वॉल और प्राइमरी सेल वॉल दोनों का काम सेल को प्रोटेक्ट करना है. ओके, सेकेंडरी
सेल वॉल जब प्रेजेंट होती है जिन सेल्स में, ठीक है, इसका मतलब होता है सेल हैज बिकम डेड नाउ। हाउ इट इज पॉसिबल? जब सेकेंडरी सेल वॉल किसी सेल में प्रेजेंट होती है तो इसका मतलब होता है दैट सेल हैज बिकम डेड। ठीक है, अब ये सेल डेड कैसे होती है? एक्चुअली द सेकेंडरी सेल वॉल इज मेंट फॉर प्रोटेक्टिंग द वेरियस सब्सटेंसेस टू फ्लो थ्रू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन और थ्रू द सेल। ओके, अब ये प्रेजेंट कहाँ होती है? ये प्रेजेंट होती है टिश्यूज में, सेल वॉल के टिश्यूज में, कॉर्क में एंड स्क्लेरेनकाइमेटस टिश्यूज में। ओके, दीज टाइप ऑफ टिश्यूज दे आर डेड इन स्ट्रक्चर। एक्चुअली इस सेल वॉल को, सेकेंडरी सेल वॉल को डेड बनाने के लिए एक बहुत ही स्पेसिफिक कंपोनेंट होता है दैट इज नोन एज सुबेरिन। सुबेरिन इज अ वाटरप्रूफ सब्सटेंस एंड इट डज नॉट लेट द सब्सटेंसेस टू पास थ्रू इट। सुबेरिन प्रोटेक्शन का काम करता है। देखिए, सेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन सबसे पहले सेल को प्रोटेक्ट करती है, फिर सेकेंडरी सेल वॉल प्रोटेक्ट करती है, फिर प्राइमरी सेल वॉल प्रोटेक्ट करती है सेल को। तो सेकेंडरी सेल वॉल जो बनी होती है तीन कंपोनेंट से मिलकर बनी होती है, दे आर लिग्निन, क्यूटिन एंड सुबेरिन। एंड सुबेरिन इज द मोस्ट प्रोटेक्टिव सब्सटेंस टू द सेकेंडरी सेल वॉल। अब ये प्रोटेक्टिंग सब्सटेंस होता है तो दैट मीन्स सेल को प्रोटेक्ट कर रहा है, द सेल मस्ट लाइफ फॉर लॉन्गर पीरियड, बट इट डज नॉट हैपन, इट बिकम्स डेड आफ्टर द फॉर्मेशन ऑफ सुबेरिन। ओके, सुबेरिन के फॉर्मेशन के बाद और डिपोजिशन के बाद में सेल डेड हो जाती है, बल्कि सेल को प्रोटेक्शन मिल रहा है, देन इट मस्ट लाइव लॉन्गर, बट ऐसा होता नहीं है, है ना? क्यों नहीं होता है? एक्चुअली सुबेरिन जहाँ जहाँ डिपॉजिट होता है इट प्रोटेक्ट्स और इट चेक्स द एंट्री एंड एग्जिट ऑफ वेरियस सब्सटेंसेस टू पास थ्रू इट। और सब्सटेंसेस एक्सचेंज नहीं हो पाते हैं तो अगर फॉर एग्जांपल कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन या दूसरे सब्सटेंसेस अगर आउटर वर्ल्ड से एक्सचेंज नहीं होते हैं एक सेल के, तो सेल डू नॉट लेट सर्वाइव फॉर फर्दर बिकॉज द एक्सचेंज ऑफ मटेरियल डज नॉट टेक प्लेस एंड इट रिक्वायर्स द सब्सटेंसेस टू ग्रो। ओके, एंड इट हैज टू रिमूव द वेस्ट। नाउ स्टूडेंट्स, वी हैव टू टॉक अबाउट द सेल वॉल फंक्शंस और द फंक्शंस ऑफ सेल वॉल, हाउ द सेल वॉल फंक्शंस, व्हाट आर द रोल्स ऑफ सेल वॉल। एक्चुअली इट परफॉर्म्स मैनी रोल्स, बहुत सारे फंक्शंस होते हैं सेल वॉल के। ओके, सम ऑफ देम यू ऑलरेडी नो, इट प्रोवाइड्स द डेफिनेट शेप टू द सेल। सेल को डेफिनेट शेप प्रोवाइड करने का काम सेल वॉल का होता है। और ये डेफिनेट शेप कैसे प्रोवाइड करती है? बिकॉज इट इज टफ इन स्ट्रक्चर एंड इट रेगुलेट्स द डिफॉर्मिटी ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ओके, इसीलिए ये डेफिनेट शेप प्रोवाइड करती है। इट गिव्स द मैकेनिकल स्ट्रेंथ टू द सेल एंड प्रोटेक्ट्स इट फ्रॉम इंजरी और डैमेज। ये मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है और इंटरनल जो टिश्यूज होते हैं और सेल प्रेजेंट होते हैं उनको डैमेज होने से बचाती है। इट सपोर्ट्स द एरियल प्लांट पार्ट्स, जो पार्ट्स अबव द ग्राउंड होते हैं या सॉइल के अबव होते हैं, उनको सपोर्ट करने के लिए सेल वॉल होती है। सेल वॉल एज ए स्ट्रेंथ प्रोवाइडिंग सब्सटेंस के रूप में एक्ट करती है। एज इट स्टैंड्स स्ट्रांगली अपोजिट टू द ग्रेविटी, सेल वॉल एरियल प्लांट्स में ग्रेविटी के अगेंस्ट में स्ट्रांगली स्टैंड करती है। दैट इज वाई इट इज
also acting as protecting or supporting. Another important role of cell wall is it plays important role in endosmosis process. Endosmosis process में क्या होता है, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स इनसाइड द सेल एंट्री करते हैं, ओके, और सेल स्वेल कर जाती है. बट ओवर स्वेलिंग से बचाने के लिए सेकेंडरी सेल वॉल रेगुलेट करती है सेल वॉल को और सेल को, ओके. दिस इज एक्चुअली प्रोटेक्ट्स द सेल वॉल, सॉरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन टू बस्ट, ओके. प्लाज्मा मेम्ब्रेन को बस्ट होने से बचाती है, विच इज गेटिंग द एक्स्ट्रा और एक्सेसिव प्रेशर ऑफ वाटर विच इज एंटरिंग इनसाइड द सेल, ठीक है. सेल के अंदर जो एक्सेसिव वाटर एंट्री कर रहा है, उसका जो एक्सेसिव प्रेशर है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे एक्सर्ट करता है, और बिकॉज सेल वॉल इज प्रेजेंट आउटसाइड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन, दैट इज रेगुलेटिंग द ओवर बल्जिंग ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन और ओवर एक्सपेंशन ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सो दैट एक्स्ट्रा प्रेशर इज नाउ रिलीव्ड, और एक्स्ट्रा प्रेशर प्लाज्मा मेम्ब्रेन से रिलीव कर दिया जाता है. दैट इज वाई इट प्रोटेक्ट्स द बस्टिंग ऑफ सेल और सेल मेम्ब्रेन. Now, students, we have to see about the difference between the plasma membrane and cell wall. Plasma membrane or cell wall mein differences kya hote hain? How they are differentiated from each other? Plasma membrane, as you know, it is providing the protection to the cell, as well as cell wall, it is also providing the protection to the cell. Okay? प्लाज्मा मेम्ब्रेन इट अकर्स इन प्लांट सेल्स एंड एनिमल सेल्स बोथ, ओके. प्लांट सेल्स और एनिमल सेल्स दोनों में ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, वेयर एज सेल वॉल इज ओनली प्रेजेंट इन प्लांट सेल्स, इट डज नॉट अकर इन एनिमल सेल्स. इट इज प्रेजेंट इन सम ऑफ द लोअर ऑर्गेनिजम्स ऑल्सो लाइक प्रोकैरियोट्स, बैक्टीरिया लाइक organisms. Then it is present in protists, fungi, and in higher organisms, plants. Okay. The second difference is plasma membrane is a thin membrane, whereas the cell membrane is a thick membrane. It is composed of two layers. It is composed of primary cell wall and secondary cell wall. Okay. Now the third function is it is selectively permeable. It is selectively permeable. That means it lets only to pass through the few substances, whereas the cell wall, it is completely permeable. Whereas the secondary cell wall, it is impermeable to the substances. That is why the cell becomes dead. Now, flexible membrane is the plasma membrane. It regulates its structure by changing the shape. But cell wall is a dead structure. It is rigid in membrane. Okay, it cannot change its shape. That is why it is a harder and rigid membrane. Okay, it provides the strength to the tissues. Plasma membrane is made up of two layers. That is why plasma membrane is known as bilipid layer. It is made up of lipids with proteins embedded in it. Whereas cell wall is made up of cellulose with pectin and small amounts of other substance. Now, students, we have to talk about the nucleus. What is nucleus? Nucleus is the largest cell component of a cell. किसी भी cell का सबसे बड़ा component है वो कहलाता है nucleus होता है. It is generally present at the center of the cell.
It is having the hereditary information of the cell. Cell ka in hereditary substance या material material nucleus के अंदर ही present होता है. Center में mostly cell के present होता है. But another organelle which is known as vacuole in plant cells, it is very huge as compared to the other organelles. So most of the place is occupied inside the cell by the vacuole. That is why the nucleus is present near the periphery. Periphery के पास में nucleus present होता है plant cell wall में. क्यों? क्योंकि vacuole is the largest organelle. Largest organelle किसी भी cell में वो vacuole होता है और ज़्यादा से ज़्यादा cell का स्पेस वैक्यूल के द्वारा ऑक्यूपाई हो जाता है. ठीक है. न्यूक्लियस इज ऑब्जर्व्ड एज स्फेरिकल स्ट्रक्चर अंडर द माइक्रोस्कोप. माइक्रोस्कोप में स्फेरिकल स्ट्रक्चर दिखाई देता है. ठीक है. इट इज ए कंपोज्ड ऑफ 80% प्रोटीन्स. इसका कंपोजिशन क्या होता है? 80% प्रोटीन्स होते हैं और 12% डीएनए होता है. एंड डीएनए इज ए जेनेटिक मटेरियल व्हिच इज बीइंग passed or transferred from parent cell to the next cell or parent cell to the offspring. Okay. DNA is also known as deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid. It is composed of various types of components. Okay. 5% RNA, ribonucleic acid is also present inside the nucleus and 3% of lipids. So there are four components present inside the nucleus which are major as the component of the nucleus. 80% protein is present, 12% DNA is present, 5% RNA present and 3% lipids are present. Some of the cells have a single nucleus. कुछ cells single nucleus present करती हैं या show करती हैं and they are known as uninucleate cells. For example, cells of onion peel. Onion का जो peel होता है transparent membrane, उसमें हर एक cell का अपना individual nucleus होता है. That is why these cells are uninucleate cells. The nucleus is missing when they are mature. जब cells mature हो जाती हैं तो उनमें nucleus present नहीं होता है, उनमें nucleus vanish हो जाता है. For example, RBCs in human. Some of the cells they possess more than one nucleus. Sometimes they possess two nuclei. That is why these cells are known as binucleate cells. For example, paramecium. Paramecium में दो nucleus present होते हैं एक ही cell में. That is why paramecium are known as binucleate cells. Now, we have to talk about the structure of nucleus. Nucleus का structure हम study करें तो हम पाएंगे there are various components of nucleus. They are nuclear envelope, nucleoplasm and nucleolus, then chromatin material. Okay. There are four major components of a nucleus. They are kaun-kaun se components hote hain nucleus ke? Nuclear envelope hota hai, nucleoplasm hota hai, nucleolus aur chromatin material. सबसे पहले हम बात करते हैं न्यूक्लियर एनवेलप की. न्यूक्लियर एनवेलप क्या होता है? न्यूक्लियर एनवेलप इज द आउटर कवरिंग, ओके, व्हिच इज मेड अप ऑफ टू लेयर्स, जो कि एनवेलप का काम करती है, जो साइटोप्लाज्म से न्यूक्लियस को बचा के रखती है और न्यूक्लियस के सब्सटेंसेस को मिक्सअप होने से बचाती है. एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज हैविंग tiny pores through which the genetic material and some other substances
they are passing into the cytoplasm. Okay, sometimes nuclear envelope is possessing the ribosomes. Bead-like structures are present on the layers of nuclear envelope. The outer membrane of the nuclear envelope bears ribosomes, as we know, which are made up of protein molecules. Nuclear envelope is also connected to the endoplasmic reticulum inside the cytoplasm. Now we have to know about the nucleoplasm. Nucleoplasm is the dense, colorless nuclear sap or the fluid-like dense substance present होता है nucleus में, वो nucleoplasm कहलाता है. The nucleolus and chromosomes are suspended in nucleoplasm. Nucleoplasm में nucleolus और chromosomes suspended रहते हैं. Okay, in it the enzymes, ions, proteins and various other substances are also present. That is why it makes the fluid-like structure so that the substances can pass through it. Okay, it provides a fluidity to the substances present in it. Now the nucleolus. Nucleolus, these are one or more in number. एक या एक से ज़्यादा number में हो सकते हैं जो कि nucleus के अंदर present होते हैं. A nucleolus is a spherical body containing RNA and protein. Nucleolus में RNA और proteins present होते हैं. It appears as a round granular structure and lacks a limiting membrane. Nucleolus में limiting membrane नहीं होती है. That means it is a membrane-less structure और granular structure होता है. Granular structure के form में round type की body present होती है. That is known as nucleolus inside the nucleus. Okay. Now the fourth structure of nucleus, that is known as chromatin material. Chromatin material is an interwoven mass of thread-like structures which are known as chromatin fibers. कैसे होते हैं ये thread-like structures होते हैं और किसके बने होते हैं? They are made up of DNA and proteins. Okay, chromatin material is made up of DNA and protein. When cell division takes place, the fibers become dense and they further forms the chromosomes. Generally, genetic material बहुत ही fine type के thread-like structures के रूप में present होता है inside the cell. But during the cell division, it becomes dense or compact हो जाता है and are known as chromosomes. Chromosomes are actually the genetic material which are being transferred from parents to the offspring. Chromosomes कहलाते हैं ये structure जो कि dense और compact form में chromatin materials का ही रूप होते हैं. ये पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी करके लेके जाते हैं. ओके, दैट इज व्हाई दे आर, इसीलिए दे आर नोन एज जेनेटिक मटेरियल ऑफ द सेल. सो दिस इज एक्चुअली द जेनेटिक मटेरियल. ओके, क्रोमोसोम आर आल्सो नोन एज द हेरिडिटरी मटेरियल एज दे पास ऑन फ्रॉम parental cell to the daughter cells during the cellular reproduction. Chromosome consists of two thread-like structures. They are the chromatids. Chromatids दो thread-like structures होते हैं. Okay, they are joined together by centromere. Chromosome एक chromosome के बीच में एक centromere, एक spot होता है जो दोनों क्रोमेटिड स्ट्रक्चर्स को, दोनों थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स को, क्रोमोसोम के दोनों पार्ट्स को बाइंड करके रखता है या अटैच करके रखता है. ओके,
तो वो स्पॉट जो कि सेंट्रोमियर है कहलाता है, इसका काम बस इतना है कि दोनों थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, आर्म्स होते हैं एक क्रोमोसोम की, उनको होल्ड करके रखता है या अटैच करके रखता है। ओके, देयर आर टू मेन कंपोनेंट्स ऑफ द क्रोमोसोम्स। क्रोमोसोम्स के दो मेन कंपोनेंट्स हैं, डीएनए और प्रोटीन। सिंस डीएनए कैरी द जेनेटिक मटेरियल, ओके, डीएनए जेनेटिक मटेरियल को कैरी करता है, एंड डीएनए सेगमेंट्स दे फॉर्म द जीन्स। और डीएनए जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी तो करता है, लेकिन ये डिफरेंट सेगमेंट से मिलकर बना होता है, और डिफरेंट सेगमेंट्स, ईच सेगमेंट इज नोन एज द यूनिट ऑफ हेरिडिटी, एंड दैट इज नोन एज द यूनिट ऑफ हेरिडिटी द जीन्स। और जीन कहलाते हैं ये यूनिट ऑफ हेरिडिटी, जो कि किसके सेगमेंट्स होते हैं, डीएनए के सेगमेंट्स होते हैं। जीन्स कंटेन ऑल इंफॉर्मेशन अबाउट द फंक्शन, एग्जिस्टेंस एंड रिप्रोडक्शन ऑफ द सेल। जीन्स कंटेन ऑल द इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द फंक्शंस, एग्जिस्टेंस एंड रिप्रोडक्शन ऑफ द सेल। जीन के अंदर वो सारी इंफॉर्मेशन होती हैं जो सेल के लिए, सेल के फंक्शन के लिए जरूरी होती हैं, सेल के एग्जिस्टेंस के लिए जो रोल्स इंपॉर्टेंट होते हैं उनको कंट्रोल करती हैं, और रिप्रोडक्शन में भी जीन्स आर रिक्वायर्ड। ठीक है, ईच स्पीशीज ऑफ ऑर्गेनिज्म कंटेन फिक्स्ड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स। हर एक ऑर्गेनिज्म में क्रोमोसोम्स का नंबर फिक्स्ड होता है, डेफिनेट नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं हर एक ऑर्गेनिज्म में। क्रोमोसोम्स अकर इन पेयर्स ऑलवेज। हर ऑर्गेनिज्म में क्रोमोसोम्स हमेशा पेयर्स में प्रेजेंट होते हैं, एंड दे फॉर्म द होमोलोगस पेयरिंग, और होमोलोगस पेयरिंग का फॉर्मेशन करते हैं। होमोलोगस पेयरिंग में क्या होता है कि जो जीन का लोकस एक क्रोमोसोम में है, और वही लोकस या वही लोकाई पर ही दूसरी सेम अपोजिट जीन प्रेजेंट होगी दूसरे क्रोमोसोम में। ठीक है, ये होमोलोगस क्रोमोसोम का स्पेसिफिक फीचर होता है। सो फॉर एग्जाम्पल, अब हम बात करते हैं कि ह्यूमन बींग्स में कितने क्रोमोसोम्स होते हैं। ह्यूमन बींग्स में टोटल 46 क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, एंड दे आर फॉर्मिंग द 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स। ओके, दे फॉर्म द 23 पेयर्स। 23 पेयर्स दे आर नोन एज डिप्लॉयड इन कंडीशन। डिप्लॉयड कंडीशन तब कहलाती है जब क्रोमोसोम्स पेयरिंग कर लेते हैं, देन दे आर नोन एज डिप्लॉयड। ओके, जब क्रोमोसोम अनपेयर्ड कंडीशन में होते हैं तो उन्हें हम हैप्लॉयड स्ट्रक्चर्स कहते हैं, या हैप्लॉयड कंडीशन में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, डिप्लॉयड स्ट्रक्चर्स आर रिप्रेजेंटेड बाय 2n, वेयर एज हैप्लॉयड स्ट्रक्चर्स दे आर रिप्रेजेंटेड एज सिंगल n। ओके, दीज आर द 23 पेयर्स, एंड डिप्लॉयड स्ट्रक्चर्स दे आर 2n इन फॉर्म। ओके, नाउ द फंक्शंस ऑफ न्यूक्लियस। न्यूक्लियस परफॉर्म्स वेरियस फंक्शंस इनसाइड अ सेल। सेल के अंदर बहुत सारे फंक्शंस होते हैं न्यूक्लियस के। इट इज द कंट्रोल यूनिट ऑफ सेल। यूनिट कंट्रोल की तरह काम करता है न्यूक्लियस सेल के अंदर। ठीक है, सेल के अंदर यूनिट कंट्रोल का काम करता है। ठीक है, इट कंट्रोल्स द सेलुलर एक्टिविटीज। ठीक है, सेलुलर एक्टिविटीज को रेगुलेट करता है, एंड हेल्प्स इन सेल मेटाबॉलिज्म। जब सेलुलर एक्टिविटीज को कंट्रोल करता है, इसका मतलब वो कहीं ना कहीं मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है। इट कंटेन्स द जेनेटिक इंफॉर्मेशन ऑफ द ऑर्गेनिज्म। किसी भी ऑर्गेनिज्म की जेनेटिक इंफॉर्मेशन प्रेजेंट होती है न्यूक्लियस में। सेल डिवीजन अकर्स व्हेन न्यूक्लियर डिवीजन अकर्स। सेल डिवीजन तभी होता है जब न्यूक्लियर डिवीजन होता है। ओके,
The outer membrane of nuclear membrane contains ribosomes. Nuclear membrane की outer membrane ribosomes को possess करती है, यह ribosomes रखती है. And ribosomes are bead-like structures. Okay, they are composed of only one layer.